नमस्कार, मेरा नाम पिंटू सिंह यादव है और आप देखना शुरू कर चुके हैं भोजपुरी रिमझिम। दोस्तों, भोजपुरी इंडस्ट्री के सुपरस्टार खेसारी लाल यादव का पहला होली का गाना, जिस गाने का नाम है मामला चोरी के, खेसारी लाल यादव और शिल्पी राज की आवाज में है और सपना चौहान इस गाने में नजर आए हैं। और ये गाना 5 दिन पहले रिलीज हुआ था और 2.5 मिलियन से ज्यादा व्यूज मिल चुके हैं। और इंटरेस्टिंग दिलचस्प बात यह है कि ये गाना जब से रिलीज हुआ है तब से ट्रेंडिंग सेक्शन में तांडव मचाया है और 31 नंबर पर यह गाना ट्रेंड कर रहा है। इस कड़ी में खेसारी लाल यादव के एक नए होली गाने को लेकर बड़ी खुशखबरी आ गई है। और वो नया गाना कौन कौन गाया है, कौन इस गाने में अभिनेत्री होगी, कौन से चैनल पर रिलीज किया जाएगा, इसकी पूरी जानकारी आप सभी को बताने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, बात करें तो खेसारी लाल यादव का जो नया होली का गाना होने वाला है, वो गाना किसी एल्बम का नहीं होने वाला है, लेकिन ये कन्फर्म है कि ये गाना जो है वो होली का होने वाला है। जी हाँ, बात करें तो एक फिल्म है प्यार के बंधन, प्यार के बंधन फिल्म का गाना है सड़िया संभाला। जी हाँ, सड़िया संभाला जो गाना है वो होली का गाना है। नौका होली सॉन्ग 2024, म्यूजिक ऑन कैप्टन सड़िया संभाला, जिसको खेसारी लाल यादव और अलका झा का खूबसूरत आवाज में गाया गया है। इस गाने के गीत विनय निर्मल हैं और संगीत जो है वो ओम झा के द्वारा दिया गया है। और ये गाना जो है खेसारी लाल यादव और अलका झा की आवाज में तो है ही, यामिनी सिंह जो है वो इस गाने में नजर आए हैं और इसमें पूरा का पूरा जो है रंग बिरंग लगा हुआ है। यानी कि ये फिल्म का गाना भले ही है लेकिन ये होली का गाना है। और आप सभी के बीच ये गाना जो है 26 फरवरी को, यानी कि 26 फरवरी को सुबह 7 बजे कैप्टन वॉच हिट्स के यूट्यूब चैनल पर रिलीज किया जाएगा। तो एक बड़ा अपडेट खेसारी लाल यादव का होली का नया गाना को लेकर। आप लोग इस सड़िया संभाला गाना को लेकर कितना उत्सुक है, पोस्टर देखने के बाद आपके अंदर कितना एक्साइटमेंट आया इस गाने को लेकर बताइए। धन्यवाद।